कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ एक नए व्लॉग के साथ। आज हमने रिव्यू करना है इस पार्सल का जो अभी तक ओपन नहीं किया। अभी हम इसको ओपन करेंगे और अंदर देखेंगे कि क्या निकलता है। ओके या हबीबी या शफीई या रसूल अल्लाह बि उम्मी व अबी फदैतुक सय्यदी। मैंने अब ओपन कर लिया इसमें से ये कुछ निकला है। अभी हम इसको मज़ीद ओपन करते हैं और फिर देखते हैं अंदर से। ये हमने मेहंदियों का ऑर्डर दिया था, 4 मेहंदियाँ निकली हैं। की मेहंदी है, रंगे हिंदा की मेहंदी है। ये हर जगह वेबसाइट पे हर जगह इनकी चर्चे थे। मैं तो ये भी मंगवा के देखती हूँ कि इनका कलर कैसा है और फिर आपको रिव्यू दूँ ताकि आप भी मंगवाएं। इसका चेक करेंगे, लगाएंगे, फिर देखेंगे मैं इसका कलर कैसा आता है। ये हमने मेहंदी लगवा ली है थोड़ी सी। अभी हम इसका चेक करेंगे। ये देखें, अभी कुछ सेकंड हुए हैं और कलर चेक करें, देख सकते हैं। ये तो बहुत अच्छी है यार। हिंदी से लगाई थी वैसे चेक करने के लिए कि इसका कलर कैसा आता है, लेकिन बहुत अच्छा कलर आया है। अभी 1-2 सेकंड सिर्फ लगाई है और ये कलर है, आप देख सकते हैं इस कलर को। मेरी तरफ से मुझे तो ये बहुत अच्छी लगी है। अब आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं। मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। व्लॉग मैं ऐसे बनाती हूँ ना रिकमेंडेड, बट आगे से कोई देते ही नहीं है, कमेंट ही नहीं पास करता कि हम भी यूज़ करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती। एक दिन मैं भी वायरल होंगी, फिर बताऊँगी आप सबको इंशाल्लाह। चले अब हम इस छोटे से व्लॉग का एंड करते हैं। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। मेरा व्लॉग देखा करें, पूरा देखा करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। उम्मीद है आप सब सेहत से होंगे। वीडियो को कमेंट भी करना, लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब मेरे चैनल को कर देना और व्लॉग्स देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सबको।